इलाहाबाद हाई कोर्ट में जूनियर असिस्टेंट के सिलेक्शन प्रोसेसर और सिलेबस पे हम इस वीडियो में बात करेंगे। इसमें 2 स्टेजेस होगा। पहला स्टेज रिटन एग्जामिनेशन होगा, ये ऑफलाइन होगा। और दूसरा स्टेज कंप्यूटर आधारित होगा जो कि टाइपिंग टेस्ट होगा। पहली स्टेज में जो ऑफलाइन होगा इसमें 90 मिनट का समय दिया जाएगा। 100 क्वेश्चन होंगे टोटल, जिसमें हिंदी, इंग्लिश, जनरल स्टडीज और मैथमेटिक्स ये आपके सब्जेक्ट होंगे। मैक्सिमम 100 मार्क्स का होगा ये पेपर। इसके बाद जब स्टेज 1 क्लियर हो जाएगी, फिर एक क्वालिफाइड लिस्ट निकालेगी। जो कट ऑफ से ऊपर स्टूडेंट रहेंगे वो स्टेज 2 के लिए आएंगे। इसमें हिंदी एंड इंग्लिश टाइपिंग होगी। इंग्लिश टाइपिंग इसकी 30 वर्ड पर मिनट होगी और जो हिंदी टाइपिंग होगी वो 25 वर्ड पर मिनट होगी। दोनों ही 25-25 मार्क्स के होंगे और इसमें 25 में 10 मार्क्स लाना जरूरी है। अगर 10 मार्क्स से कम होते हैं तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, एग्जाम से बाहर हो जाएंगे। रही बात इसमें नेगेटिव मार्किंग की, तो स्टेज 1 में नेगेटिव मार्किंग नहीं है। स्टेज 1 का जो एग्जाम होगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा। आपका उसी में दिया होगा पेपर में, एक साइड इंग्लिश और दूसरी साइड हिंदी। क्वेश्चन आपकी 12th लेवल के होंगे या 10th 12th लेवल के ही आएंगे। जब स्टेज 1 क्लियर हो जाएगा तो स्टेज 2 के लिए आपको बुलाया जाएगा। स्टेज 2 में जो टाइपिंग होगी उसमें एक पैसेज दिया जाएगा जो कि 250 वर्ड का होगा। हिंदी टाइपिंग टेस्ट में इसमें आपको 10 मिनट के अंदर ये टाइप करना होगा। फिर उसके बाद जो इंग्लिश का दिया जाएगा वो 300 वर्ड का होगा और उसे भी 10 मिनट के अंदर ही टाइप करना होगा। इसमें इंटरव्यू नहीं है, इसका इंटरव्यू इस एग्जाम का पार्ट नहीं है। टाइपिंग के बाद सीधा रिजल्ट आएगा। इसमें एक चीज और कही गई है, अगर आपके ज्यादा मार्क्स आते हैं तो आप जूनियर असिस्टेंट के पद के लिए पहले आपको ऑफर लेटर आएगा। उसके बाद पेड अप्रेंटिस के लिए आपको मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। टाइपिंग टेस्ट में ये कहा गया है कि अगर टाइपिंग मिस्टेक होती है तो एक मिस्टेक का 0.0833 मार्क्स काटा जाएगा इंग्लिश में, और हिंदी में एक मिस्टेक होती है जो तो उसका मार्क्स 0.100 काटा जाएगा। अगर आप कोई वर्ड मिस कर देते हैं या स्पेलिंग मिस्टेक करते हैं तो उसको फुल मिस्टेक माना जाएगा। अगर कोई भी वर्ड, कैरेक्टर, सिंबल या टाइपिंग ऑफ कैपिटल लेटर ये सब भी अगर आप गलत करते हैं तो भी उसको फुल मिस्टेक एरर में काउंट किया जाएगा।